अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको एक कहवा बताऊंगी जो बरसात के दिनों में बड़ा मुफीद होता है, क्योंकि बरसात के मौसम में ज़्यादातर नज़ला, खांसी, बुखार, थकावट वगैरह में इन्फेक्शन, उसके लिए बहुत ही मुफीद है। आप ये बनाएं और इसको पिए तो आपको सुकून और आराम मिलेगा। इसके लिए आपने दालचीनी का टुकड़ा 1 इंच का लेना है, 1 इंच अदरक का टुकड़ा लेना है, उसके पीसीज इस तरह कर लीजिएगा। 1 लौंग, 3 छोटी इलायची हरी वाली, और गुड़ का 1 टुकड़ा बड़ा, बड़े बहुत बड़ा नहीं, छोटा दरमियाने साइज का। अब इनको तमाम चीज़ें जो हैं पैन में डाल देंगे। डालने के बाद 2 कप पानी ऐड करेंगे। बस 2 चुटकी जो है आपने चाय की पत्ती ऐड करनी है। अगर आपको गुड़ पसंद नहीं है तो लास्ट में शहद मिक्स करके पी लीजिएगा। इसको आप कवर अप करके पकाना है कि 1 कप रह जाए। कहवा रेडी है, 1 कप रह गया है, इसको छान कर आपको बताते हैं। कहवा रेडी है। इसमें आप गुड़ के अलावा मैंने बताया था कि जब आप मुकम्मल तैयार हो जाए तो इसमें शहद भी ऐड कर सकते हैं, गुड़ ना आपको पसंद हो। ये कहवा ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ है, होम रेमेडी है। इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि जो हमें नुकसान पहुंचाए। ये कहवा बड़े जो हैं वो 1/2 कप इस्तेमाल करें, और बच्चों के लिए 1 टेबल स्पून सुबह और 1 शाम को इनको पिलाएं। मेरी रेसिपी को देखिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।